नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। आज हम बात करेंगे पंचायत सचिव की भर्ती की। हिमाचल प्रदेश में पंचायत सचिव के 239 पदों को भरने के लिए होने वाला टाइपिंग टेस्ट प्रदेश के 2 सेंटर में होगा। एक सेंटर शिमला और दूसरा कांगड़ा के शाहपुर में स्थापित किया गया है। एक दिन में अभ्यर्थियों के 4 बैच बनाकर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। हर बैच में 30 अभ्यर्थी होंगे। तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने 20 से 22 जुलाई तक पंचायत सचिवों के पदों की भर्ती के लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट तय कर दी है। पंचायत सचिव के पद के लिए टाइपिंग टेस्ट 10 मिनट का होगा। टेस्ट में अभ्यर्थियों की टाइपिंग स्पीड और टाइपिंग में गलतियों को देखते हुए मेरिट बनाई जाएगी। एक पद के लिए 3 अभ्यर्थियों के नाम बोर्ड के पास भेजे गए हैं। अगर उपयुक्त संख्या में उम्मीदवार चयनित होकर नहीं आए तो दोबारा से टाइपिंग टेस्ट करवा के मेरिट तैयार की जाएगी। धन्यवाद।